स्वागत है मिस्टर हकीम आमिर चैनल पर। आज जो है हम एक ऐसा नुस्खा लेके आए हैं जो मौसम के ताल्लुक से, अब गर्मी से अब बारिश शुरू हो जाती है, लोग भीग जाते हैं और उनको जुकाम, नज़ला, खांसी हो जाता है। अब खांसी से लोग बहुत परेशान रहते हैं, फ़ोन करते हैं हकीम जी खांसी के लिए कोई दवा बताइए। तो चलिए आज मैं खांसी पर, कैसी भी खांसी, सर्दी हो, गर्मी हो, सूखी हो, काली खांसी हो, जैसी भी खांसी हो, हर खांसी पर ये नुस्खा कारआमद काम करेगा और बहुत मुख्तसर, मामूली, छोटा नुस्खा है। लेकिन शर्त यह है कि नुस्खा पूरा देखें और हमारे चैनल को एक बार लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और चैनल पूरा वीडियो देखें। अगर पूरा नहीं देखेंगे तो फिर आप नहीं समझ पाएंगे कि हम आपको क्या बता रहे हैं। तो नुस्खा जो है, सबसे पहले आपको लेना है 10 ग्राम लौंग, 10 ग्राम लेना है मोरीठी, 10 ग्राम लेना है काकरा सिंधी और 10 ग्राम लेना है नमक जुआफार। अब ये 4 दवाइयाँ होगी, चारों का वजन बनता है जाके 40 ग्राम। अब इनको चारों दवाइयों को महीन पीसें, बहुत महीन पीस लें, पाउडर कर लें और छान लें। अब इसके बाद में इसी में 50 ग्राम शहद मिला दें और शहद मिला के इसको चटनी जैसा मालूम तैयार कर दें। अब कैसी भी खांसी अगर आ रही है तो 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को चाट लें। अगर बहुत ही परेशान है तो दोपहर में भी ले सकते हैं 1 चम्मच, लेकिन नहीं, सुबह शाम 3 दिन इसको खा लेंगे तो खांसी कैसी भी रहे, पुरानी खांसी रहे तो खांसी चली जाएगी। और ये मेरा प्रैक्टिकल नुस्खा है, बहुत हज़ारों मरीज पर मैंने इसको यूज किया है। बहुत सिरप बहुत पी चुके हैं, एक से एक अच्छे सिरप पिए, लेकिन उनकी खांसी नहीं खत्म हुई। तो ये जो है मैंने नुस्खा जो चालू किया तो ये खांसी उनकी जो है चली गई। तो ये दवा फिर से हम एक बार बता देते हैं कि 10 ग्राम लौंग, 10 ग्राम मोरीठी, 10 ग्राम काकरा सिंधी और 10 ग्राम नमक जुआफार। ये चारों दवाइयों को महीन पाउडर करना है और 50 ग्राम शहद में मिला के इसको चटनी जैसा तैयार करना है। अब इसको एक चम्मच सुबह, बच्चा है तो उसको आधा चम्मच दें, अगर जवान है तो 1 चम्मच दें और बच्चे को आधा चम्मच दें। तो ये खांसी कैसी भी रहे, बच्चों की तो खांसी खांसते खांसते लाल मुंह हो जाता, उल्टियाँ आने लगती, इतनी खांसी जिसको कुकुर खांसी कहते हैं, गाँव की भाषा में काली खांसी कहते हैं। तो ये सारी खांसियों में काम करती है। अब लोग कहते हैं कि दमे की खांसी, देखिए दमे की खांसी आराम तो मिलेगी, लेकिन दमा बीमारी जो होती है सांस की वो नहीं इससे जाएगी, लेकिन आराम मिलेगी खांसी में, अगर वो भी मरीज इसको इस्तेमाल करेंगे। चलिए, अल्लाह।